हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की ज़बरदस्त किस्म की जो वीडियो है वो है स्ट्रीट फूड शॉर्मा, पराठा शॉर्मा, और वो हम आपको आज दिखाते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना और शेयर करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह एंड अल्लाह हाफिज़।